अगर तू पहले बता देती ये कल वीर तेरा अपराध है तो हमें कौन हराने वाला था। अब भैया तुझे कौन हो जाते कुछ नहीं बोली। भैया आज जैसे किसने सोचा ये मोह करना है अर्जुन और मैया बहनों से लाभ करने लगी। भगवान ने जैसे अपनी माया को फैलाया और उस मोह को समेट करके माया में सरा दिया। अर्जुन खड़े हो जाते हैं। आज श्री कृष्ण भगवान देख रहे हैं इस कर्ण का बेटा संस्कार कहाँ करूँ। अरे गिरे भगवान बिना समस्तान जगह ना खाली और जान जाए का लगाओ तागरे मुसीबत जय ना टाली। अरे कहाँ लगाऊं तागर मुसीबत भगवान सोच रहे इस मुसीबत को मैं कहाँ जाकर के दाग दूं। आज अपने कृत दृष्टि से भगवान कृष्ण ने देखा। अरे आए गए लवया तीर महेंद्र नीर सोच रहे मन में सोच रहे मन में। ये हमारे मित्र और बटोया जोर से ये क्या मनोरंजन है। हमारे ही बचपन के मित्र हैं और उनका हाथ रखे हैं सतौजी खुद सतौजी के रहने वाले हैं। अरे आए गए लवया तीर महेंद्र नीर सोच रहे मन में सोच रहे मन में। अब कहा करो कि सजाओ चिंता जाती है मन में। अरे कहा करो कि सजाओ चिंता जाती है। अरे कहा करो कि सजाओ चिंता जाती है। श्री कृष्ण भगवान ये हमारे आदरणीय बहुत भैया जी की ओर से ये